क्या आपको भी बार बार सर्दी जुकाम, छींके आना, नाक में कंजेशन महसूस होना, जरा सा मौसम चेंज हुआ नहीं कि तुरंत आप उसके चपेट में आ जाते हैं, आपकी नाक निकलने लगती है, सर में दर्द होने लगता है, बुखार जैसा लगने लगता है और न जाने इस तरह के कितने सिम्टम आपको देखने को मिलते हैं। और सबसे महत्वपूर्ण चीज क्या है कि जरा सा मौसम चेंज हुआ, जरा सा आपने थोड़ा सा भी इधर उधर किया, जरा कहीं चले गए, हवा का कोई झोंका आपको बहुत जल्दी प्रभावित करता, आपकी सांस भी फूलने लगती है, आपको सांस लेने में परेशानी हो जाती है, आपकी नींद उचड़ जाती है और ऐसे ही न जाने कितने प्रेशर सिम्टम आपको डेवलप करने लगते हैं। कहीं ऐसा तो नहीं है कि आपके नाक में मांस बढ़ गया हो, यानी आपको नेजल पॉलिप हो गया हो, साइनोसाइटिस हो गई हो। अगर इस तरह का सिम्टम आपको दिख रहा है और आप दवा करा करा के परेशान भी हो गए हैं, आप सोचते हैं कि आखिर ये कैसे जाएगा। जब आप एलोपैथी डॉक्टरों को दिखाते हैं तो एक ही बात कहता है कि इसकी सर्जरी करनी पड़ेगी। मैं डॉक्टर एस.बी. तिवारी कल्याण जी आप लोगों को आज अपने चैनल डॉक्टर एस.बी. तिवारी के माध्यम से आपको एक ऐसा महत्वपूर्ण जानकारी दूंगा, एक ऐसा मंत्र बताऊंगा, एक ऐसी दवा बताऊंगा जो आपकी इस समस्या को बिल्कुल ठीक करेगी और वो परमानेंटली ठीक करेगी। और सबसे अच्छी चीज है कि बहुत ही कम समय में ठीक करेगी। जी हम बात करेंगे होम्योपैथी की एक बहुत ही मशहूर दवा लिम्ना माइनर की। तो आइए मैं लिम्ना माइनर के द्वारा आपके कोराइजल टेंडेंसी की समस्या, साइनोसाइटिस की समस्या, नेजल पॉलिप की समस्या को कैसे सही करते हैं। दोस्तों आपके नाक में मांस बढ़ जाता है, जब आप टॉर्च से देखते हैं तो आपको नाक के अंदर कुछ चमकता हुआ उभार सा दिखता है। आप जब भी सांस लेते हैं तो आपको लगता है कि थोड़ा सा मैं कंजेस्टिव महसूस कर रहा हूं। जरा सा आप जीने पर चढ़ने की कोशिश करते हैं, तेज चलने की कोशिश करते हैं, आपकी सांस फूलने लगती है। मौसम का जरा भी इफेक्ट हुआ, यानी मौसम चेंज हुआ, अब सोचिए बरसात होने लगी, आपकी परेशानी बढ़ गई। आपने नहा लिया, आपकी परेशानी बढ़ गई। जरा सा ठंडी हवा चली, आपकी परेशानी बढ़ गई। आपने फ्रिज का पानी पी लिया, आपकी परेशानी बढ़ गई। लिम्ना माइनर दोस्तों आपकी इस तरह की समस्या को बहुत ही अच्छे से कवर करेगी। अब आप सोचिए कि इस तरह की स्थिति है और धीरे धीरे क्या हो रहा है कि आपको स्मेल की प्रॉब्लम आ रही है, आप किसी चीज का स्मेल भी नहीं ले पा रहे हैं, लॉस ऑफ स्मेल होता चला जा रहा है। इसके साथ ही साथ आपको ये गले में सूखापन, ड्राइनेस ऑफ लैरिंग्स एंड फेरिंग्स हो रहा। इसके साथ ही साथ ये देखिए कितनी खूबसूरत चीज है कि ये जैसे ही ठंडी मौसम होता है, रेनी मौसम होता है, कोल्ड का इफेक्ट होता है, ये बढ़ने लगता है। दोस्तों आपकी इस समस्या का लिम्ना माइनर ऐसे समाधान करेगी कि आप बिलीव नहीं कर सकते। अब इसको लेना कैसे? लेने का तरीका बहुत ही आसान है। लिम्ना माइनर 30 सुबह दोपहर शाम आपको 1 महीने तक लेना। 1 महीने के बाद आप देखिए कि आपका इससे कितना पॉजिटिव रिजल्ट आ रहा है। अगर इससे आपको बेनिफिट मिल रहा है, इसकी कंटिन्यूटी और बढ़ाइए। अगर आपको लग रहा है कि 1 महीना लेने के बाद लिम्ना माइनर थोड़ा कम काम कर रही है तो आपको लिम्ना माइनर 200 सुबह शाम लेना। इसके बाद 1 महीने बाद देखिए कि अगर काम कर रहे हैं तो इसको कंटिन्यू रखिए, नहीं तो लिम्ना माइनर 1 mg एक खुराक सिर्फ रात में। इसके बाद नेक्स्ट 1 मंथ आपको 10 mg एक खुराक लेकर के और दवा को बंद कर देगा। आप देखिएगा
कि जीवन भर के लिए आपकी समस्या चली जाएगी। अगर आपको किसी तरह की असुविधा महसूस हो, आपने दवा लिया बावजूद इसके आपको रिस्पांस नहीं मिला, हो सकता है कि वो लेमना माइनर का केस न हो। ऐसे के लिए आप अपने क्षेत्र के किसी अच्छे होम्योपैथिक चिकित्सक से मिलिए और आप अपने उसे परेशानी बताइए, वो कुछ अच्छे तरीके से आपको डील करेगा। मैं डॉक्टर एस बी तिवारी कल्याण जी सदैव आपकी सेवा में आपके लिए निरंतर तत्पर रहता हूँ। हमारे लायक कोई सेवा हो, मेरे चैनल पे मेरा नंबर दिया रहता है, मेरे वीडियो पे मेरे नंबर फ्लैश होते रहते हैं। आप कभी भी किसी भी समय आप मुझसे जानकारी ले सकते हैं। ऐसे ही महत्वपूर्ण जानकारियों के लिए आप नित्य नई देखिए YouTube चैनल डॉक्टर एस बी तिवारी और पाइए जीवन जीने की वो हर वस्तुएं जो आपके जीवन के लिए महत्वपूर्ण है। चिकित्सा, योग, आध्यात्म, जीवन शैली एवं उस समस्त जानकारियों के लिए आप अपने चैनल से जुड़िए, सब्सक्राइब करिए और पाइए नित्य नई जानकारियां। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।